नमस्कार मैं हूं पूरण गुंडलिया आज का विषय है हिंदी जिसमें हम देखेंगे सौ समानार्थी शब्द इस वीडियो में हम देखेंगे समानार्थी शब्द किसे कहते हैं आठवीं कक्षा के पाठ्य पुस्तक में से लिए गए सौ समानार्थी शब्द सबसे पहले देखते हैं समानार्थी शब्द की परिभाषा जिस शब्द का अर्थ समान हो उसे समानार्थी शब्द कहते हैं दूसरे शब्द में कह सकते हैं कि एक ही वस्तु के अलग अलग नाम होते हैं उसे समानार्थी शब्द कहते हैं समानार्थी शब्द को पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं आइए देखते हैं सौ समानार्थी शब्द मरुस्थल रेगिस्तान एहसान उपकार उपहास मजाक अनुरोध आग्रह सबूत प्रमाण रेखा लकीर प्रशंसा सराहना आश्चर्य विस्मय करिश्मा चमत्कार दैत्य राक्षस चांदी रजत कप्ती दूर्त भूत उत, पुत्र जग संसार पूंजी संपत्ती नाव नौका बेला समय नारायण विष्णु व्योम आकाश मनुज मनुष्य अनल अग्नि सलील पानी सोम चंद्र आदित्य सूर्य समीर हवा गिरी पर्वत सुमन पुष्प मार्ग जहान संसार आनंद मुख उत्पीडन पीड़ा शशि चंद्र रास्ता, झरना निर्जर, बलिदान आहुति गति रफ्तार दृष्टि नजर अपराध गुना कमल पंकज व्याख्यान प्रवचन अछूत अंत्यज डैने पंख चिन्ह निशान हकाकशी, भूखमरी कोप क्रोध मुनाफा फायदा विवश लाचार शोक मातम सनद प्रमाणपत्र अदालत न्यायालय धूर्त दगाबाज गायब अदृश्य मुबारकबाद बधाई संदेह शंका कोशिश प्रयत्न व्यवहार बर्ताव विश्वास यकीन दफ्तर कार्यालय राज्यसभा दरबार, गलती भूल बंदी कैदी अदब शिष्टता पश्चाताप, पछतावा उत्पात उपद्रव नीरव शांत फुर्सत अवकाश मुलायम कोमल मूर्ति प्रतिमा गुजदील कायर पुश्ते वंश परंपरागत खिलाफ विरुद्ध शक संदेह ईर्ष्या जलन लिबास पोशाक अनुमति स्वीकृति हठ जीत किस्मत तकदीर घुंगरू नुपुर वास्ता संबंध सेज शैया अवसर मौका विस्मय आश्चर्य शादी विवाह सिर्फ केवल नष्ट खत्म जरूरत आवश्यकता पत्र खत उचित मुनासिब आभूषण अलंकार, याद स्मृति इच्छा, धावा आक्रमण निर्वाण मोक्ष अधिवेशन सम्मेलन बेबस लाचार आलोक प्रकाश मौका अवसर हस्ताक्षर दस्तखत